हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप कैसे हैं? ठीक है, तो क्या कर रहे हैं? यहाँ पे मैं अपनी भैंस को यहाँ पे चुगा रही हूँ। ये देखिए, ये बस इसको लट्ठी में खाना पड़ता है क्योंकि यहाँ पे पपीता भी है। ये देखिए, ये यहाँ पे पत्ते हो गए इसके भी। हट हट। तो वीडियो के एंड तक बने रहना और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो भी इसको यहाँ पे ओवर तक लेके आई हूँ क्योंकि अभी इसने चुगना है और बाकी का व्लॉग मेरी मम्मी शूट करेंगी। ठीक है, तो मम्मी बोल रही कि हमारे लड़के ने ये देखिए यहाँ पे, ओ कहाँ है? ये देखिए यहाँ पे छोटा सा लड़का, चल चल यहाँ पे इसके ये भर के थे खिलौने ला रहे हैं। इसको मैंने ये दूँगी, इसको भी ये ले जाता है यहाँ पे बीच में। तो देखिए इसके